हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आपका निखिल फार्मेसी यूट्यूब चैनल में दोस्तों बात करते हैं। अगर मेडिकल स्टूडेंट है और आप प्रैक्टिशनर हो तो दिए गए नंबर पर मैसेज करें, कॉल करें तो आपको हिंदी मीडियम में आपको मेडिसिन का पीडीएफ प्रोवाइड करने का हम काम करते हैं। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों कि आज हम आपको सर्दी जुकाम अगर आपको हुआ है तो कौन सी मेडिसिन लेंगे, क्या सिम्टम्स है। दोस्तों अगर आपको जुकाम हुआ है, नाक से पानी आ रहा है, वहीं पे बात करते हैं आपको पूरा बॉडी में बुखार हो रखा है, पूरा शरीर आपको दर्द कर रहा है, जुकाम हो गया है, गले में आपको खराश लग रहा है आपको टॉन्सिल जो होता है आपको दर्द कर रहा है, या तो आपको गले में कुछ अटक गया है, या तो चुभ रहा है, या तो पूरे बदन में आपको दर्द हो रहा है। दोस्तों कौन सी मेडिसिन लेंगे दोस्तों बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, अगर ये सारी आपको सिम्टम्स दिख रही है तो मतलब कि आपको वायरल आपको इन्फेक्शन भी हो गया है, मतलब कि नाक जुकाम सर्दी, आपको नाक से पानी आ रहा है, तो दोस्तों मेडिसिन जो है सबसे आपको बेहतरीन मेडिसिन बताता हूँ। साथ में आप गलाला करिए, या तो आप गर्म पानी का भी सेवन कर सकते हैं जो कि बेहतरीन काम करेगा। दोस्तों अब 2 खुराक आप मेडिसिन लीजिएगा, 2 खुराक में बिल्कुल आपको गारंटी देता हूं कि ठीक हो जाएगा। दोस्तों मेडिसिन कौन कौन सा है अब उसकी बात कर लेते हैं। दोस्तों तो हमारा मेडिसिन जो है 4 मेडिसिन है। दोस्तों याद रखिए 4 मेडिसिन को जोड़ना है। क्या करना है, आपको चारों खाना है, खाना खाने के बाद चारों मेडिसिन को आपको लेना है। देखिए ये आपको 4 मेडिसिन दिख गया जो कि आपको चारों कॉम्बिनेशन लेना है, चारों को आपको खाना खाने के बाद आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों वहीं पे बात करते हैं कौन कौन से मेडिसिन लेना है आपको। सबसे पहले है मॉक्स 500 mg एंटीबायोटिक है दोस्तों, जो कि आपको सुबह शाम खाना खाने के बाद लेना है। वहीं पे आपको लिबोसिट्रीजिन जो होता है बीडी है, जो कि आपका नाक और रनिंग नोज को रोकने का काम करेगा। दोस्तों लिबोसिट्रीजिन जो होता है आपको इजीली मार्केट में मिलता है, सुबह शाम इसको भी लेना है। सिनरेस्ट जो होता है ये भी आपको मेडिसिन के लेना है, दिन में 1 बार भी इसको ले सकते हैं या 2 बार भी ले सकते हैं दोस्तों, जो कि नाक सर्दी जुकाम में काम करेगा। दोस्तों वहीं पे बुखार अगर बदन दर्द हो रहा है तो आप कॉमी फलान का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, जो बेहतरीन आपको काम करेगा। दोस्तों अगर आपको गैस की भी दिक्कत है तो आप कोई भी गैस की दवा ले सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट। धन्यवाद दोस्तों। मेडिसिन पीडीएफ के लिए जरूर कॉल करें, मैसेज करें दोस्तों।